Hello friends, so today let us continue with the second part of the chapter, three questions. But before moving further, let us revise the first part. This is the story about King who wanted answers for the three questions. First one was, what is the right time to begin something? Second, which people should he listen to? And third, what is the most important thing for him to do? He sent his messengers in the kingdom that and told that whosoever would answer his question will get handsome amount of money. Many wise men came and answered his question, but he was not satisfied. So in the end, he decided to go to the hermit. Now hermit only met the people who lived a simple life. So king had to change his clothes and leave all the luxuries like his horses and army in the forest, and then he went to meet the hermit who lived in a hut near the forest. Now as soon as the king reached, he saw that hermit was digging the land. So he asked her, the hermit was very old and weak, so he asked that, let me help you and in turn you can answer my three questions. It was evening and king had dug two beds till then, but hermit did not answer his questions. And as soon as the king said that, okay, I came here for my answers, but if you are not going to give my answers, tell me, I will live from here. And he said, and then the hermit said that there comes a someone running from there, running from a particular side. And then it starts with the second part of the story. So let us continue with the second part. The king turned round and saw a bearded man running towards them. His hands were pressed against his stomach, from which blood was flowing. When he reached the king, he fainted and fell to the ground. The king and the hermit removed the man's clothing and found a large wound in his stomach. The king washed and covered it with the handkerchief, but the blood would not stop flowing. The king redressed the wound until at last the bleeding stopped. जैसे ही उसने देखा कि वहाँ से कोई इंसान आ रहा है, मतलब कोई बोला, तो किंग ने घूमा एंड ही सॉ कि एक बियर्डेड मैन है जो उसके तरफ उनके तरफ भागते भागते आ रहा है, और उसका जो हाथ था वो उसने कमर पे दबाया हुआ था, इसके स्टमक पे दबाया हुआ था, बिकॉज वहाँ से ब्लड आ रहा था. जैसे ही वो किंग के पास पहुंचा, ही फेंटेड. फेंटेड इज लॉस्ट कॉन्शियसनेस, बेहोश हो जाना, एंड देन ही फेल टू द ग्राउंड. सो यू हैव टू राइट द मीनिंग एंड मेक सेंटेंस फॉर द वर्ड फेंटेड. किंग एंड हर्मिट ने उसके क्लॉथ्स निकाले जहां से ब्लड आ रहा था, एंड देखा तो उसके स्टमक पे एक बहुत बड़ा वोंड था. वोंड यानी घाव. किंग ने वो वॉश किया एंड उसको अपने हैंकरचिफ से कवर किया जब तक, पर फिर भी ब्लड स्टॉप नहीं हुआ था. तो किंग ने वापस उसको रिड्रेस किया, जब तक रिड्रेस किया जहाँ तक उसका ब्लीडिंग स्टॉप नहीं हो जाता. रिड्रेस इज ड्रेस्ड अगेन, वुंड इज घाव जो मतलब लगता है तब कैसा होता है. द मैन फेल्ट बेटर एंड आस्क्ड फॉर समथिंग टू ड्रिंक. जैसे ब्लीडिंग थोड़ा स्टॉप हुआ तो दैट मैन फेल्ट बेटर एंड उसने बोला कि मुझे कुछ पीने के लिए चाहिए. द किंग ब्रॉट फ्रेश वाटर एंड गेव इट टू हिम. बाय दिस टाइम द सन हैड सेट एंड एयर वॉज कूल. द किंग विद द हर्मिट्स हेल्प कैरीड द वॉन्डेड मैन इनटू द हट एंड लेड मैन ऑन द बेड. द मैन क्लोज्ड हिज आईज एंड ले क्वाइट. द किंग टायर्ड बाय हिज वॉक एंड द वर्क ही हैड डन lay down on the floor and slept through the night. When he awoke, it was several minutes before he could remember where he was or who the strange bearded man lying on the bed was. So यहाँ पे बता रहे कि जैसे मैन ने कुछ पिया उसको थोड़ा बेटर लगा, किंग ने परमिशन ली पर हर्मिट से, एंड देन उस वो हर्मिट के रूम में ले गया, उनके हट में ले गया, एंड देन वहां पे वो सो गया, लेट गया. द मैन फिर वो अपने आंखें बंद करके लेटा हुआ था. नाउ लेट इज हियर इज लेटना. किंग भी बहुत ज्यादा थक गया था क्योंकि वो काफी चल के आया था और उसने पूरा दिन बहुत काम किया था. ही डग द लैंड. सो वो भी फ्लोर पे लेटा एंड देन ही स्लेप्ट थ्रू द नाइट.
अभी सुबह हुई थी उसके, मतलब सुबह हुई और उसकी थोड़ी देर में उसको याद आया कि ही कुड वो कहाँ पे था एंड वो बियर्ड स्ट्रेंज बियर्ड मैन कौन था हु वॉज लाइंग ऑन द बेड. फॉरगिव मी से द बियर्डेड मैन इन अ वीक वॉइस व्हेन ही सॉ दैट द किंग वॉज अवेक. जैसे ही उसने देखा बियर्डेड मैन ने कि वो किंग अवेक था, किंग उठ चुका था, तो किंग उसने किंग को जाके बोला कि प्लीज़ फॉरगिव मी, आई डो नॉट नो यू एंड हैव नथिंग टू फॉरगिव यू फॉर, सेड द किंग. किंग ने बोला मैं आपको जानता भी नहीं हूँ और आप माफ़ी क्यों मांग रहे हैं, मैं आपने तो ऐसा कुछ किया भी नहीं, तो मैं आपको माफ़ किस चीज़ के लिए करूँ. सो द बियर्डेड मैन सेड यू डो नॉट नो मी बट आई नो यू, आई एम दैट एनिमी ऑफ योर्स हु स्वोर रिवेंज ऑन यू बट यू पुट माई ब्रदर टू डेथ एंड सीज्ड माई प्रॉपर्टी. आई न्यू यू हैड गॉन अलोन टू सी दैट हर्मिट एंड आई मेड अप माई माइंड टू किल यू ऑन योर वे होम बट द डे पास्ड एंड यू डिड नॉट रिटर्न. सो आई लेफ्ट माई हाइडिंग प्लेस एंड आई केम अपॉन योर बॉडी गार्ड हु रिकोगनाइज मी एंड वॉन्टेड मी. I escaped from him, but I should have died if you had not dressed my wounds. I wished to kill you, and you have saved my life. Now, if I live, I will serve you as your most faithful servant, and will order my sons to do the same. Forgive me. तो यहाँ पे वो बोलता है कि बियर्डन मैन बोलता है कि मैं आप मुझे नहीं जानते पर मैं आपको जानता हूँ. मैं आपका उन एनिमीज में से एक हूँ जो आपके साथ रिवेंज लेना चाहता हूँ बिकॉज आपने मेरे ब्रदर को डेथ की पनिशमेंट दी थी एंड मेरी जितनी भी सारी प्रॉपर्टीज थी वो आपने सीज कर ली थी. नाउ व्हाट डज सीज मींस, टुक बाय फोर्स, ज़बरदस्ती वो ले लेना. तो वो बोलता है आगे कि मुझे पता था कि आप अकेले जाने वाले हो हर्मिट को मिलने के लिए, तो तभी मैंने सोच लिया था कि जब आप हर्मिट के घर से अपने घर के लिए निकलोगे, अकेले होंगे, तब मैं आऊँगा और आपको मार दूंगा. पर पूरा दिन पास हो गया एंड आप रिटर्न नहीं हुए, तो मैंने अपनी जहाँ पे मैं छुपा हुआ था, मेरी हाइडिंग प्लेस थी, मैं वहाँ से निकला और आगे जा ही रहा था कि आपके बॉडीगार्ड ने मुझे रिकॉग्नाइज कर लिया एंड ही वॉन्टेड मी, उसने मुझे हर्ट किया. तो मैं वहाँ से तो बच निकला, पर अगर आप मेरी जान नहीं बचाते, मेरे ड्रेस को वोन्स नहीं, मेरे वोन्स को ड्रेस नहीं करते, तो मैं तो मर जाता. मैंने आपको मारने के, आई विश टू किल यू, पर आपने मेरी जान बचा ली. अगर इस बार इस मैं जी लेता हूँ तो आई विल प्रोमिस यू दैट आई विल बी योर मोस्ट फेथफुल सर्वेंट एंड मैं आपको आपके जो भी ऑर्डर्स होंगे वो सब कुछ मानूंगा एंड मैं अपने संत को भी बोलूँगा कि वो भी आपसे सबसे ज़्यादा फेथफुल रहे और आपके ऑर्डर्स फॉलो करें. सो प्लीज़ फॉरगिव मी. द किंग वॉज वेरी हैप्पी टू हैव मेड पीस विथ हिज एनिमी सो ईजीली and to have won him over as a friend. He not only forgave him, but said he would send his servants and his own doctor to look after him. And he promised to give back the man his property. King बहुत ज़्यादा खुश हो गया. उसने कभी सोचा नहीं था कि अपनी enemy के साथ वो इतनी ज़्यादा, इतने easily वो झगड़ा solve कर देगा, उसके साथ peace बना लेगा. And उसने तो उसका दिल भी जीत लिया. He won him as a friend. वो उसने अपना friend बना लिया. तो उसने, किंग ने क्या किया, ही नॉट ओनली फॉरगिव हिम बट उसने बोला कि वो अपने सर्वेंट्स को सेंड करेगा और अपने डॉक्टर्स को सेंड करेगा टू लुक आफ्टर हिम एंड उसने ये भी प्रॉमिस किया कि वो अपनी सारी प्रॉपर्टीज वापस दे देगा. लिविंग द वॉन्टेड मैन द किंग वेंट आउट ऑफ द हट एंड लुक्ड राउंड फॉर द हर्मिट बिफोर गोइंग अवे. ही विश्ड वंस मोर टू गेट आंसर्स टू हिज क्वेश्चन. The hermit was on his knees sewing silk in the beds that had been dug the day before. The king went up to the hermit and said, "For the last time, I beg you to answer my questions, wise man." तो वो wounded man तो निकल गया. अभी king को भी जाना था, तो king ने क्या किया, वो हट के बाहर आया और hermit के लिए देख रहा था. तो उसने देखा कि चलो मैं जाऊँ, उससे पहले एक बार मुझे लास्ट टाइम ट्राई कर लेने दो, अगर हर्मिट मेरे आंसर्स के जवाब, मेरे क्वेश्चंस के जवाब देता है. तो उसने देखा कि हर्मिट अपने नीज पे बैठा हुआ था और वो जो पहले वाले दिन उन्होंने जो बेड डग किए थे उसमें वो सीज सो कर रहा था. तो किंग ने उसको पूछा कि लास्ट टाइम मैं आपको पूछ रहा हूँ, आई बेग यू फॉर माई आंसर्स, कि आप मुझे मेरे आंसर क्वेश्चंस का आंसर्स दोगे. You have already been answered, said the hermit, still bending down to the ground and looking up at the king as he stood before him.
तो बोलता है कि आपको अपने आंसर्स ऑलरेडी मिल गए हैं। वो अभी भी झुका हुआ था एंड वो किंग की तरफ बैठ के ऊपर देख रहा था। हाउ हैव आई बीन आंसर्ड, व्हाट डू यू मीन, मुझे कैसे आंसर मिल गया, आप क्या कहना चाहते हो, किंग ने पूछा। डू यू नॉट सी, रिप्लाइड द हर्मिट, इफ यू हैड नॉट पिटीड माई वीकनेस येस्टरडे एंड हैड नॉट डग दीज बेड्स फॉर मी, यू वुड हैव गॉन अवे, देन दैट मैन वुड हैव अटैक्ड यू एंड यू वुड हैव विश्ड यू दैट स्टेड विथ मी। सो द इम्पॉर्टेंट टाइम वॉज वेन यू वर डिगिंग द बेड्स एंड आई वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैन एंड टू डू मी गुड वॉज योर मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिजनेस। आफ्टरवर्ड्स वेन द मैन रेन टू अस, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम वॉज वेन यू वर केयरिंग फॉर हिम, बिकॉज इफ यू हैड नॉट ड्रेस्ड हिज वूंड्स ही वुड हैव डाइड विदाउट हैविंग मेड पीस विथ यू। सो ही वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैन एंड वॉट यू डिड फॉर हिम वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिजनेस। तो ऐसे बोलता है कि आपको पता नहीं चला आपका तीनों आंसर्स, कि अगर कल आपने मेरे पे दया नहीं की होती या मेरे वीकनेस पे कि मैं इतना थक गया हूँ या आई एम ओल्ड पर्सन, तो आप ये बेड्स भी डग नहीं करते, और बेड्स डग नहीं करते तो आप शायद जल्दी चले गए होते यहाँ से, और अगर जल्दी चले गए होंगे होते तो दैट मैन वुड हैव अटैक्ड यू एंड तब आप ये चाहते कि शायद मैं वहीं पे रुक जाता तो वो चीज़ बेटर थी। सो सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम जब आप बेड्स डिग कर रहे थे, सबसे इम्पॉर्टेंट इंसान मैं था एंड सबसे इम्पॉर्टेंट काम आपका क्या था कि यू शुड हैव डन, यू शुड डू गुड टू मी। फिर जब वो मैन भागते भागते हमारे पास आया, तब सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम वॉज वेन यू वर केयरिंग फॉर हिम, आप उनका ध्यान रख रहे थे, बिकॉज अगर आप वैसा नहीं करते तो ही वुड हैव डाइड एंड ही वुड नॉट हैव मेड पीस विथ यू। मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैन तो वो वही था एंड आपने उसके लिए जो किया वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट उस टाइम के लिए वही था। रिमेंबर देन देर इज़ ओनली वन टाइम दैट इज़ इम्पॉर्टेंट एंड दैट इज नाउ। इट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम बिकॉज इट इज़ द ओनली टाइम वी हैव एनी पावर टू एक्ट। तो आप ऐसा समझो और ये चीज़ याद रखो कि सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम इज नाउ। अब जो भी करो वो अभी करो, द ओनली टाइम वी हैव एनी पावर टू एक्ट। अब हमारे पास एक ही टाइम होता है जब हमारे पास पावर होती है कि हम कुछ एक्शन कर सके, हम कोई एक्टिविटी कर सके, सो दैट इज नाउ। द मोस्ट नेसेसरी पर्सन इज द पर्सन यू आर विद अ पर्टिकुलर मोमेंट, फॉर नो वन नोज वॉट विल हैपन इन द फ्यूचर एंड वेदर वी विल मीट एनी वन एल्स। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिजनेस इज टू डू गुड टू दैट पर्सन बिकॉज वी वर सेंट इन टू दिस वर्ल्ड फॉर दैट पर्पज अलोन। तो बोलता है कि सबसे इम्पॉर्टेंट और नेसेसरी क्या होता है, आप जिस समय जिस इंसान के साथ हो दैट पर्सन इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर यू, बिकॉज आपको पता नहीं है आप उसको फ्यूचर में वापस कब मिलोगे, या उसको मिलोगे या किसी और इंसान को मिलोगे। एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिजनेस इज आप जिनके भी साथ हो उस पर्सन के साथ आप अच्छा करो, बिहेव प्रॉपरली, बिहेव वेरी नाइसली, डू गुड टू देम, बिकॉज हमें वर्ल्ड में भेजा गया है फॉर दैट पर्पज ओनली, टू हेल्प others, to do good to others. So that is how he answers the three questions that were asked in the starting. What is the most important time to do something? Who should he listen to? Whom should he listen to? And what is the most important business? So that is how Hermit answers all the three questions of the king. Thank you.